During the recent Jaipur Dialogues annual summit, Anand Ranganathan and ex-Muslim Sahil addressed the issue of freedom of speech in India. Ranganathan squarely pointed fingers at the BJP and Modi government, accusing them of not supporting freedom of speech for Hindus expressing their opinions on Islam. He cited the example of Nupur Sharma to illustrate his point. On the other hand, Sahil, in his customary fashion, drew attention to the restrictive nature of freedom of speech in Islam, providing numerous references from the Quran to underscore its limited scope. It's disconcerting to observe a scenario in India where individuals feel at liberty to criticize Sanatan, mock Hindu deities under the guise of comedy, discuss its eradication, and depict Hindu gods and goddesses in absurd ways, all in the name of freedom of speech and expression. Meanwhile, there exists a stark contrast as any discussion about the contents of the Quran, if not handled delicately, could result in severe consequences, including the risk of beheading in the name of blasphemy. This duality in standards poses an ongoing threat to the lives of Sanatan and its followers. Please do watch and share your thoughts on the matter of freedom of speech in India. Additionally, for those who are new to the channel, kindly consider hitting the like and subscribe buttons to stay connected with us. I have a slight disagreement with Nupur yet again. I don't think 60% of our people are in disagreement. 60%? Hi? You think 80? No, I think, so let me first clear the stand. I would like to believe I am personally a free speech absolutist, but free speech absolutism comes with, and I've said this before, four caveats. The first one is, just char usme exceptions hain. Mere jo main kehta hoon, freedom of speech absolute honi chahiye. Ek ye hai, ki aap state secrets divulge nahi kar sakte. Matlab, freedom of speech ke naam pe aap Pakistan ko apni military formations nahi bata sakte. तो ये काफी इंडियन जर्नलिस्ट के अगेंस्ट जाता है ये वाला एक्सेप्शन। नंबर टू आपका ये है कि आप एक क्राउडेड थिएटर में या इस क्राउड में आप यू कांट शाउट फायर बिकॉज भगदड़ मचेगी, लोग इंजर्ड होंगे, कुछ मरेंगे, सो फिजिकल हार्म दे रहे हैं आप लोगों को। फ्री स्पीच के नाम पर आप वो नहीं बोल सकते। नंबर थ्री है, फ्री स्पीच के नाम पर यू कैन नॉट इंसाइट अ मॉब टू डायरेक्ट पैल्पेबल रेपरकशन विच इज वायलेंट। मतलब आप लोग भीड़ को मॉब की तरह आप ले जा नहीं सकते फ्रीडम ऑफ स्पीच चलाते हुए, वो नारे में अभी लगाने नहीं चाहूंगा यहाँ पे। और नंबर फोर है कि आप किसी को इस तरह कॉन्क्रीट एविडेंस प्रपोर्ट करते हुए डिफेम नहीं कर सकते। मतलब आप ये कह सकते हैं कि आनंद करप्ट है, बिकॉज करप्शन क्या है, यही बड़ा एब्स्ट्रैक्ट सा टर्म है, वॉट इज करप्शन, मॉरल करप्शन, लीगल करप्शन, दिस दैट। लेकिन आप ये नहीं कह, तो आप ये कह सकते हैं फाइन, पर आप ये नहीं कह सकते कि आनंद ने अडानी से $6 million लिए। आप ये कह सकते हैं कि महुआ मोइत्रा ने किसी से लिए बोला पार्ट, उसमें भी प्रॉब्लम है, लेकिन वो फिर डेफोमेशन में चला जा रहा है। तो ये चार एक्सेप्शन हैं। इसके अलावा मेरे यकीन ये है कि फ्री स्पीच इज फ्री स्पीच। मैं आप जस्ट टू एंड बेबी 30 सेकेंड, इनफैक्ट 1.5 मिनट ले चुका हूँ मैं, नेवर एंडिंग 30 सेकेंड। लेकिन देखिए, नुपुर ने ये कहा, नुपुर ने बहुत पर्टिनेंट एग्जाम्पल लिया, हमारी दूसरी नुपुर का एग्जाम्पल लिया, कि जिन लोगों ने जो नुपुर ने कहा, पहले तो वो कोई किसी की हिम्मत नहीं है, इतनी दहशतगर्दी है कि वो कोर्ट कह दे कि वो तो हदीस में लिखा हुआ, तो अगर जो नुपुर ने कहा हेट स्पीच है तो क्या आप हदीस को बैन करेंगे, ये किसी की हिम्मत नहीं है। नंबर टू, जिन लोगों ने कहा, ये कहा भी नहीं जो नुपुर ने कहा, लेकिन ये कहा कि हम नुपुर के साथ खड़े हैं, उनको बेहेड कर दिया। तो हमारी वाली नुपुर, यहाँ प्रेजेंट नुपुर ये कह रही है कि लॉ और लीगलीज का क्या फायदा जब आप सिर्फ किसी को ये भी कहें कि मैं सपोर्ट कर रहा हूँ और उसको बेहेड कर दें। पीपल डोंट, अदर साइड डजंट बिलीव इन द लॉ। तो इस केस में मॉरल रिलेटिविज्म लाइए। उसका रिस्पांस मेरा यह है कि आप में से कितने लोग सनी को जानते हैं, सनी रवाल, हाथ खड़ा करिए। सॉरी, मैं शो ऑफ हैंड्स बार बार करता हूं। 1%, 2 people नो ऑफ सनी रवाल। 3, सनी वेंट टू जेल, वॉज थ्रोन इन जेल बाय बीजेपी गवर्नमेंट फॉर 45 days, नो न्यूज ऑफ इट। व्हेन ही केम आउट, द न्यूज़पेपर्स रिपोर्टेड दैट ऑल सनी हैड सेड was that Hindu should not go to Ajmer Sharif. ये कहा, इसके लिए उसको 40 दिन के लिए बीजेपी सरकार ने जेल में डाल दिया, offending religious sensibilities, Muslims की। तो आप ये चाहते हैं, कितने लोग are for Sunny going to jail? Show your hands. Not a single hand has gone up. That answers Nupur. We cannot, this nation cannot work on moral relativism. गलत लोगों को आप जेल में डाल रहे हैं, उसकी क्या गलती थी? तो जो 100 केसेस में से एक या दो केस ऐसे होते हैं जो कि दे गो अप टू बिहेडिंग,
98 are poor Hindu young children, maybe adolescents who have passed a WhatsApp forward or who've said things like, don't go to this mosque, don't go to this mazar. They are thrown in jail, their lives are destroyed. यहाँ पे हमें बैठ के कहना ये अच्छा लगता है कि नहीं नहीं अब सबको सब एक समान होने चाहिए, लेकिन सनी को कोई देख के गिरेबान में झांक के देखे, उस बेचारे को तो 40 साल उसने जेल में 40 दिन जेल में बिताए, उसकी तो जिंदगी बर्बाद हो गई। अब वो जहां जहां फॉर्म भरेगा वहां पे लिखना पड़ेगा, यस आई हैव बीन गोइंग टू जेल, इज दैट व्हाट वी वांट इन दिस कंट्री? तो ये हमें सोचना चाहिए। थैंक यू। नूपुर शर्मा, उसकी क्या गलती थी मुझे आज तक पता नहीं चला, मुझे आज तक किसी ने बताया नहीं। मैंने ट्विटर पर पूछा कि बता दो भाई ये उसने बोला है, इसमें क्या गलत बोला उसने। जेल में जाने का उसका पूरा वो है, वो तो अलग ही बात है, बेहेडिंग का, पूरी लाइफ उसकी बर्बाद हो गई, जो भी है। लेकिन ऐसे हजारों हिंदूज हैं, किसी ने औरंगजेब को कहा कि ये बारबेरियन था, टीपू को कहा, जर्नलिस्ट ने कहा कि टीपू बहुत ही यू नो ही वॉज अ बारबेरियन, ही वॉज अ मास मर्डरर, ही कन्वर्टेड इवन डेड हिंदूज इन कूर्ग, ऑल फैक्ट्स रिटन इन टीपूज ओन मैनिफेस्टो, उनको जेल में ठूस दिया। सनी का मैंने एग्जाम्पल लिया, ऐसे हजारों लोग हैं जो कि भले ही बेहेड की सिचुएशन में ना जाएं, जो कि आज हो सकता है अल्लाह ना करे, बट फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि ये मॉरल मर्जी के बिना पता भी नहीं आनंद जी। अच्छा यहाँ पे वो जो गाजा में जो हो रहा है वो भी अल्लाह की मर्जी से ही हो रहा है, मोमिनों को ये समझ में आना चाहिए। रोते क्यों है? यहाँ पे दो बार नाम ले लिया गया, एक बार जय श्री राम बोल दीजिए, मुझे मत इंक्लूड करना वरना तो बेसिकली ये एक सोशल डार्विनियन कॉन्सेप्ट है, आप प्लीज इसको समझें। हम यहाँ पे बैठ के पॉन्टिफिकेट कर सकते हैं क्या अच्छा है हमारी सोसाइटी के लिए, क्या बुरा है, लेकिन जिस पे बीत रही है वो तो जेल में ठूसा गया ना, उसने तो सिर्फ यही बोला था कि टीपू बारबेरियन है, औरंगजेब बारबेरियन है, आप अजमेर शरीफ मत जाओ, ये उसकी गलती मानी गई। फ्रीडम ऑफ स्पीच या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ये बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, टॉपिक है, और जैसे आनंद जी ने बताया बहुत सारी चीजें इसमें आती है, लेकिन बुनियादी तौर पे जब फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जब लाया जाता है ये टॉपिक, वो इस वजह से लाया जाता है कि क्या आप किसी रिलीजियन के बारे में बोल सकते हैं, गवर्नमेंट के बारे में आप बोल सकते हैं, या कोई जो बड़ी हस्ती है क्या आप उसके बारे में बोल सकते हैं, क्या उनको क्रिटिसाइज कर सकते हैं। तो मैं समझता हूं कि हर एक इंसान को हक होना चाहिए अपनी बात खुल के रखने का, उसको क्रिटिसाइज करने का भी, लेकिन इसमें कुछ दायरे होने चाहिए, इंसल्टिंग नहीं होना चाहिए। अपनी बात आप रेफरेंसेस के साथ, दलील के साथ, आर्ग्यूमेंट के साथ आप रख सकते हैं और रखने की पूरी आज़ादी होनी चाहिए। अब आप लोगों को मालूम है कि मेरा जो सब्जेक्ट होता है वो सिर्फ इस्लाम पे होता है, तो और ये बहुत लोगों की परेशानी बन चुकी है क्योंकि लोगों को इसकी आदत नहीं थी सुनने की, लेकिन अब सुनना पड़ रहा है और वो सुनाने के लिए मुझे अपना चेहरा छुपाना पड़ रहा है, क्योंकि अगर चेहरा दिखाना, हालांकि मैंने दिखाया हुआ है चेहरा, लेकिन तभी रीच कम थी, लेकिन अब चर्चे बहुत ज्यादा हो रहे हैं और किसी तरीके से, जैसे हम जब मैं मुस्लिम था तब कोई अगर इस्लाम के अगेंस्ट कहता तो मैं मानने के लिए नहीं सोचता, लेकिन अपने दिल में एक ये चीज होता कि कोई दूसरा इसको खत्म कर दे ताकि बोले ही नहीं, है ना। तो मैं इस्लाम से रिलेटेड कुछ चीजें इस टॉपिक में रखने की कोशिश करूंगा जब डिस्कशन आगे बढ़ेगा, लेकिन आप सोचिए कि इस्लाम में जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है वो किस हद तक है, आपको क्या लगता है या नहीं है? इतना ही है कि जितना बताया गया चुपचाप मानो। आपने अगर इस्लाम को फॉलो करना है तो आपको दिमागी अपंग होना पड़ेगा। दिमागी अपंग हुए बिना आप इस्लाम को फॉलो कर ही नहीं सकते, ये बात पक्की है। और आप देखिए कि नूपुर जी ने जो कहा था, भाई आप अपने सर की चिंता नहीं है, औरों के सर की तो चिंता नहीं, वो चिंता छोड़ने के बाद ही मार्केट में आया ना मैं। पहले छुप गया है। आप वाले सब्जेक्ट पे लॉ अलग लागू होता है, आप वाले सब्जेक्ट पे 1400 साल से अब तक फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है। लेट्स गेट थ्रू द ओपनिंग रिमार्क्स, देन वी कैन हैव वन। हां मैं जल्दी इसको खत्म करता हूं।
असल में मैं छुप के आया था, मैं सोचा था कि छुप छुप के लोगों को असलियत बताऊंगा, हकीकत बताऊंगा इस्लाम की, लेकिन मेरे कुछ दोस्तों ने मेरी आइडेंटिटी लीक कर दी और उसके बाद फिर मुझे थोड़ा सा मतलब अपना चैनल चेंज करना पड़ा। लेकिन जो कीड़ा होता है ना, और हर मुसलमान के अंदर ये कीड़ा होता है तबलीग करने का, तो मैं जब मुस्लिम था तो ये कीड़ा बहुत ज्यादा बढ़ गया था, क्योंकि मैं डॉक्टर जाकिर नायक को सुनता था और फॉलो करता था, और कुरान में अल्लाह भी ये जिम्मेदारी देता है, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन। लोगों को दावत दो अल्लाह के रास्ते की तरफ विजडम के साथ, हिकमत के साथ, और उनके साथ आर्ग्यूमेंट करो। तो आप देखिएगा, अक्सर आप लोगों का एक्सपीरियंस रहेगा कि आप चाहे ट्रेन में जाओ, आप चाहे प्लेन में जाओ, आप चाहे उबर में जाओ, आप चाहे ओला में जाओ, आप चाहे घूमने जाओ, आप चाहे जहाज में जाओ, अगर आपके बाजू मोमिन बैठा हुआ है तो कहीं ना कहीं वो अपनी तबलीग शुरू कर देगा, अपना इस्लाम ऊपर बताएगा और आपके रिलीजन को नीचे बताएगा। तो ये कीड़ा मुझ में भी था। तो जब मैंने इस्लाम छोड़ा, और ये कीड़ा असल में खत्म नहीं हुआ, मैंने सोचा कि जब मुसलमान होते हुए मैंने इस्लाम की तबलीग की है, अब मुझे जब हकीकत पता चली, तो अब मेरा फर्ज बनता है कि जितने लोगों को बेवकूफ बनाया और बेवकूफ बना रहे हैं उनको हकीकत भी बताना है। और इसमें ये काम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, मुसलमानों का की दिमागी अपंगता तो सही करना है, लेकिन उसके साथ साथ जो बाकी रिलीजन वाले हैं, जो नॉन मोमिन है, जो हिंदू है, सिख है और बाकी मजहब वाले हैं, जिनको ये लोग फंसाते हैं, मीठी मीठी चीजें बताते हैं धोखा देके, उनको भी हकीकत बताना जरूरी है ताकि वो इनके ट्रैप में ना फंसे। अच्छा, फटाफट टॉपिक पे आ जाता हूं कि इस्लाम में या मुसलमानों के बीच आप किस चीज को, फ्रीडम ऑफ स्पीच को ब्लास्फेमी में कन्वर्ट कर दो, कुछ बोल नहीं सकते, कोई भरोसा नहीं। अगर आपने मोहम्मद साहब के साथ अगर साहब नहीं लगाया तो ये भी गुस्ताखी में कन्वर्ट हो जाएगा, इस चीज को ध्यान रखना। यहां तक के अगर आपने ये कह दिया कि मोहम्मद साहब मर गए, हालांकि मरे, मौत सबको आती है भाई, अगर आप इतना भी कह देते हो तो एक अक्सरियत जो है, जिनको बरेलवी फिरका कहा जाता है, उनके नजदीक ये गुस्ताखी है। अगर उसके सामने अगर आप फिजिकली अगर इस तरीके की बात करते हो तो आपको फिजिकली असॉल्ट करे, वो बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। तो मेरी ये कोशिश है कि उनके अंदर ये चीज लाई जाए कि आपको सुनना पड़ेगा हकीकत, इतना बोलेंगे इतना बोलेंगे इतना बोलेंगे कि आदत बनानी पड़ेगी। मोमिनों को इतनी तकलीफ है तो जाए जाके बुखारी को जलाए, बुखारी, सही बुखारी के बारे में मुसलमानों का ये कहना है, ये एक्सेप्टेंस है कि कुरान के बाद द मोस्ट बुक इस्लाम में सही अल बुखारी है, उसमें लिखी हुई है चीजें, The word intercourse is written in that book. तो उसमें लिखा हुआ है, जब हजरत और हजरत आयशा खुद कहती है, और मैं तो कहता हूं कि हजरत आयशा जो है वो छुपी हुई एक्स मुस्लिम थी, उन्होंने जितना बताया रसूलुल्लाह के बारे में उतना किसी ने नहीं बताया, खोल खोल के बताया। तो मेरी पूरी सहानुभूति है हजरत आयशा के साथ, अम्मी आयशा के साथ। हजरत आयशा खुद कहती है कि मैं जब 6 साल की थी तो मेरा निकाह किया गया, यानी शादी हुई, और जब मैं 9 साल की हुई तो मेरी रुखसती हुई। और बुखारी की एक हदीस में है कि रसूलुल्लाह ने जब उनके साथ इंटरकोर्स किया, शी वॉज ओनली 9, 9 साल की बच्ची कितनी होती है, अगर हम आज की तारीख में देखें तो 9 साल की बच्ची 3rd स्टैंडर्ड में होगी, 2nd या 3rd स्टैंडर्ड कितनी होती है, और 55 साल का आदमी कितना होता है। अच्छा, हजरत आयशा कहती है Sahil, more than scripture, the question is that do we need to say these things? Yes, we need to. Why offend a large group of your population when a conversation can be held without offending them? अगर उनको कुछ नहीं, इसमें offend करने की क्या बात है, ये तो हकीकत है ना। अरे जिसको best role model कह रहे हो, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, कुरान कहता है रसूलुल्लाह की जिंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है, रोल मॉडल है, बेस्ट रोल मॉडल। तो बेस्ट रोल मॉडल की जो जिंदगी है वो तो हम बताएंगे, हर किसी को बताना चाहिए, यहाँ जितने लोग हैं सब बताओ जितने मुसलमानों को पहचानते हो, कि रसूलुल्लाह 55 साल के थे, हजरत आयशा, अम्मी आयशा 9 साल की थी जब उनकी, लिखा हुआ है, क्यों नहीं बोलेंगे, बोलेंगे रसूलुल्लाह की हर बात बताएंगे, बेस्ट रोल मॉडल की बात बताने में क्या प्रॉब्लम, किसी को सुनने में दिक्कत क्यों होनी चाहिए भाई, क्या शर्म आ रही है।
कामों से, कैरेक्टर से शर्म आ रही है क्या? आप लोग तो बहुत प्राउड फील करते हो अपने रसूलुल्लाह की जिंदगी पर, तो बताओ, सुनो, हौसला रखो, दिमागी अपंग तो वैसे भी हो, अपंगता निकल जाती तो तुम भी बाहर आ जाते, तो एटलीस्ट सुन के ले लो, क्या मुश्किल है। तो बिल्कुल हर किसी को कहना चाहिए, हर प्लेटफॉर्म से कहना चाहिए, और मैं समझता हूं कि इसमें मोमिनों को बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होना चाहिए। असल में ये जो हमारे मोमिन हजरात है, ये तो फर्स्ट विक्टिम है इस्लाम के, इनको कंट्रोल करके रखते हैं मुल्ले और मौलवी। और फ्रीडम ऑफ स्पीच की जो आप बात कर रहे थे, या जो नुपुर शर्मा जी के साथ हुआ, कई सारी वीडियोस आई जहां पे मुल्ला कहता है मनसबा नबीयन फक्तुलु, जिसने रसूलुल्लाह की गुस्ताखी की उसको कत्ल किया जाएगा। अरे कैमरे में बोल रहा है भाई, किसके ऊपर केस हुआ, किसके ऊपर केस हुआ? हम हकीकत बताएं तो हम पे केस कर दोगे, मार दोगे, या खुले और खुलेआम बोला जा रहा है? क्या कर रही है गवर्नमेंट, अथॉरिटीज क्या कर रही है? और एक चीज जो आनंद जी ने कहा था कि उनका चैनल, उनका ट्विटर हैंडल जो है कुछ पल के लिए ब्लॉक कर दिया गया था, भाई मेरा तो पूरा चैनल इंडिया लोकेशन पे बैंड है, ब्लॉक कर दिया, इंडिया लोकेशन, पाकिस्तान में ब्लॉक नहीं है, इंडिया लोकेशन में ब्लॉक। भाई फ्रीडम ऑफ स्पीच कहा, गवर्नमेंट, आईटी वालों कहा हो तुम लोग? असली डर का माहौल किसका है ये पता चले? इंडिया में ब्लॉक, पाकिस्तान में चालू है, अब उसमें सेटिंग में जाके बोलना पड़ता है लोगों को, सेटिंग में जाओ, लोकेशन इंडिया के बदले पाकिस्तान कर लो, पाकिस्तान बेटर है। अब उसमें अपील रेस कर रहे हैं, यूट्यूब भेजता है एकदम मेल, आपके ऊपर कंप्लेंट्स आई है, लीगल कंप्लेंट्स, नहीं ओपन करेंगे। अब हो सकता है दो तीन मुसल्टों ने जाके वहां पे कंप्लेंट कर दी हो, और जिसने कंप्लेंट लिया उसको तो सोचना चाहिए नहीं। और जो भी बताता हूं मैं रेफरेंस के साथ बताता हूं, मेरे चैनल से कोई भी बात उठा लीजिए मेरी, जो बिना रेफरेंस के, फ्रीडम ऑफ स्पीच पे भी अभी रेफरेंसेस है, मौका मिलेगा तो जरूर बताऊंगा। साहिल जो बोलता है बिना रेफरेंस के नहीं बोलता है। तो हर किसी को बोलना चाहिए, ये जो आपका सवाल है इसमें मेरा यही जवाब है, हर किसी को रसूलुल्लाह की हर बात बोलना चाहिए, हाँ रेफरेंस के साथ बोलना चाहिए और अच्छे अंदाज में बोलना चाहिए। इसमें थोड़ा सा अपने को थोड़ा डिफरेंशिएट ये करना पड़ेगा कि आप किसी भी आइडियोलॉजी पे बिलीव करते हो, जो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड है, ठीक है, खुदा जो है, भगवान जो है, वो आसमान पे आके नहीं बोल रहा मैं भगवान हूं, मैं अल्लाह हूं। लोगों की अलग अलग, लोगों के अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं फॉर द एक्सेप्टेंस ऑफ गॉड। किसी के लिए आइडल वर्शिप इज इलॉजिकल, बट फॉर अदर्स आइडल वर्शिप कैन बी द मोस्ट लॉजिकल थिंग टू रीच टू द गॉड। तो मैं ये समझता हूं कि जहां तक आप सिर्फ क्रिटिसाइज कर रहे हो, दैट इज फाइन, कि आइडल वर्शिप गलत है, या ये कह रहा है कि नहीं आपका खुदा का ये जो कॉन्सेप्ट है ये गलत है, दैट इज फाइन। लेकिन जब आप किसी के आइडल को तोड़ते हो, देन देयर इज अ प्रॉब्लम, यू कैन नॉट डू दैट। आप क्रिटिसाइज करो, कॉन्सेप्ट पे बात करो, आर्ग्यूमेंट्स करो, लेकिन फिजिकली जाके इस तरीके से करना, दैट इज एब्सोल्युटली रॉन्ग। हाँ, लेकिन ये रसूलुल्लाह की और नबियों की सुन्नत रही आइडल्स को तोड़ना। अब कोई सवाल कर देगा तो भाई है कुरान में हजरत इब्राहिम, कितने लोगों को पता है हजरत इब्राहिम के बारे में, प्रॉफेट अब्राहम जिसको बोलते हैं, कुरान में लिखा हुआ है उन्होंने आइडल्स तोड़े। मोमिनों के पास कोई जवाब नहीं है, क्यों तोड़े भाई? किस आपकी आस्था, आस्था दूसरों की आस्था वो गटर में गई, उससे फर्क नहीं पड़ता कि सामने वाले को बुरा लग रहा है, तकलीफ हो रही है, उससे आपको फर्क नहीं पड़ता। आपकी आस्था पे कोई उंगली नहीं उठाना चाहिए। हजरत इब्राहिम ने मूर्तियों को तोड़ा, इस पे मोमिनों के पास, इंडिया वाले मोमिनों के पास, पाकिस्तान में जाओगे तो वो खुशी खुशी बोलेंगे और उस पर गर्व करेंगे, या हमारे इंडिया वाले अभी माइनॉरिटी में है तो वो खुल के आगे बोल नहीं सकते बेचारे, है ना। तो साथ में रसूलुल्लाह जो है हमारे बेस्ट रोल मॉडल, उनसे एक सहाबी सवाल करते हैं कि भाई नबी कौन होता है, रसूल कौन होता है? तो उसमें फरमाते हैं नबी वो होता है जो मूर्तियों को तोड़ता है, आइडल्स को तोड़ता है। तो ये तो सुन्नत रही है नबियों की आइडल्स को तोड़ना। और अगर यहाँ रसूलुल्लाह होते अभी और ताकत में होते, जैसे मदनी दौर था, तो जरूर जितनी मंदिर है उनको तोड़ने का काम वो करते। और जो उनके मानने वाले जो पहले आए थे उन्होंने क्या किया, कैलाश टेम्पल में गया था देखने के लिए, उदयपुर गया था, कुछ वहां की जो टेम्पल्स है, क्या किया उन्होंने, आइडल्स का फेस बिगाड़ दिया, तोड़ने की कोशिश की। तो कहां से आ रहा है ये? रसूलुल्लाह की टीचिंग से आ रहा है, ये इस्लाम से आ रहा है, कोई इसका इनकार नहीं कर सकता। अगर आप कुरान पढ़े चैप्टर 33 वर्स 36, अल्लाह और उसके रसूल आ जाए तो आपके, यानी जो मोमिन मर्द है, मोमिन औरत है,
उनके पास कोई चॉइस नहीं है कि वो अपना उसमें दिमाग चलाए या उस फैसले में अपना कोई इख्तियार रखे। एक चीज ये सूरह हुजुरात चैप्टर नंबर 49 की वर्स 2-3, सब लोग जितने लोग सुन रहे हैं नोट डाउन कर लो, जाके चेक कर लो। इसमें यह है कि आप रसूलुल्लाह के सामने ऊंची आवाज में बात भी नहीं कर सकते। अच्छा, तभी तो रसूलुल्लाह थे, लेकिन स्कॉलर्स ने बाद में ये कहा कि अगर आप रसूलुल्लाह की कब्र मुबारक के पास जाते हो तो वहां भी आप ऊंची आवाज में बात नहीं कर सकते। फ्रीडम ऑफ स्पीच, आपको बता रहा हूं कि इस्लाम में कितना फ्रीडम ऑफ स्पीच है। उसके बाद चैप्टर 9 सूरह तौबा, उसकी आयत नंबर 28 और 29 जो है, जो जिजिया के बारे में और मुशरिक नजस होते हैं, पॉलिथिस्ट आर अनक्लीन, इसकी तफसीर इब्ने कसीर में आप तफसीर पढ़िएगा, कॉमेंट्री पढ़िएगा, उसमें आपको पैक्ट ऑफ उमर मिलेगा। वहां पे जो मुसलमान कंट्री में जो नॉन मुस्लिम है, जो क्रिश्चियंस है, उनके साथ किस तरीके का पैक्ट बनवाया गया, ये आपको उसमें मिलेगा। इससे आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ रिलीजन इस्लाम में कितना है, ये चीज आपको पता चलेगी। इसके अलावा उमदतुस सालिक एक किताब है, रिलायंस ऑफ द ट्रैवलर, जो कि जो शाफे जुरिस्पिट ये है मसलक है, उससे रिलेटेड चीजें है उसमें। उसमें फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में आपको ये मिलेगा कि अगर जब आप कभी भी बात करते हैं, अगर उस बात का एडवांटेज कोई नहीं है तो इट्स बेटर कि आप बात ही ना करें, यू हैव टू कीप क्वाइट। दूसरी चीज, अगर आप बात कर रहे हैं तो उसमें बार बार आपको अल्लाह का जिक्र करना चाहिए, वरना आपके अंदर एरोगेंस आ जाएगा, इतना माइंड को बांधा गया है। इसके अलावा रात में आप बात नहीं कर सकते हैं, आपको नमाज अगर पढ़ना है तो पढ़िए, लेकिन बात नहीं। इसके अलावा फनी चीज आनंद जी, के जब शक्तिमान है, शक्तिमान ही गंगाधर है, जितना रसूलुल्लाह को पता था उतना ही अल्लाह को पता है, क्योंकि जो चाचा है वही भतीजा है, और चाचा तो कोई है ही नहीं। तो अब बस इतना सवाल बचा है कि पुलिस 2 घंटे बाद आएगी या डायस पे आएगी, एंड फॉर अ चेंज मुझे अरेस्ट करने नहीं आएगी। ये तो सिर्फ एक्स मुस्लिम है, इसे तो हमको एक्स कर दिया है। तो ऑब्वियसली अगर आप देखिए तो रसूलुल्लाह ने या उनके सहाबा ने, इस पे मैं हर एक टॉपिक पे मोस्टली मैंने स्ट्रीम्स किए हुए हैं, कवर किए हुए हर एक एंगल से, ताकि हमारे जो मोमिन हजरात है, आई लव देम, मैं वहीं से निकला हूं, आई लव देम एंड आई एम वेरी ऑनेस्ट, आई लव देम, और मैं चाहता हूं कि वो आगे बढ़े। तो रसूलुल्लाह ने या उनके सहाबा ने दुनिया को ना कोई टेक्नोलॉजी दी, ना कोई बेहतर चीज नहीं दी, बस दिया तो क्या जंग। और हमारे जो मोमिन हजरात है ये वही 1400 साल पहले जाना चाहते, हालांकि इनको मजे सारे चाहिए, एसी भी चाहिए, टेक्नोलॉजी भी चाहिए, यूट्यूब इस्तेमाल करेंगे और बोलेंगे हमको 1400 साल पहले जाना है। अरे मत करो इस्तेमाल यार, अल्लाह अल्लाह करो, घर पे बैठो, पंखा भी मत यूज करो। तो रसूलुल्लाह ने कोई टेक्नोलॉजी नहीं दी है, और जाहिर सी बात है उनको पता नहीं था कि नीचे ऑयल निकलेगा, तो उन्होंने नहीं बताया, यही वजह रही है कि उनको नहीं पता था। थैंक यू।